everyone, welcome back to my YouTube channel. Today I am going to explain you about the terms belonging to GDP, which is nominal GDP and real GDP. We have done already about all GDP MP concepts, in which we have discussed about the types of related aggregates, the measures through which we will calculate national income, right? Now what we are going to discuss, all these segments which we have done for the purpose of calculating national income, is actually valuable for the country or not? Is GDP, which we are assuming, which we are taking as the growth indicator for the country, is a real indicator for the country? So that parameter is explained on the basis of types of GDP. Here we have nominal and then real. Now what are the types? Actually, here we are talking about two types of GDP. When we are calculating GDP at current year price, it means, let's get back to the definition of GDP. What was the definition? The market value of final goods and services produced in an accounting year by normal resident of the country. So that was the definition of GDP, in which we are talking about market value. Market value means market price at which final goods and services are purchased, right? So what are these market price? These market price explained us about the prevailing year, in which the year in which the price is prevailing in the country for the purpose of production of goods and services is called market price of current year. What we are going to explain here in this term, nominal GDP means GDP measured at current year price. It means the price which is calculated, taken as in the current year, like if we are talking about 2020. So whatever goods and services we are purchasing or consuming today, we are purchasing at today's market price. Means in this year market price. So in this year market price pe, jo goods and services hum khareed rahe hain, unki value ko hum yahan par measure karte hain. यानी जो भी आउटपुट प्रोड्यूस हुआ और जो आज की प्राइस है, उन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से, उन दोनों के फाइनल यूजेस से हमें क्या मिला? जीडीपी एमपी ऑफ करंट ईयर. एंड दिस इज कॉल्ड नॉमिनल जीडीपी. एंड द करंट ईयर हेयर मींस करंट प्राइस, हेयर मींस करंट प्राइस, मींस प्राइस प्रिवेलिंग इन द ईयर इन विच गुड्स एंड सर्विसेज आर प्रोड्यूस. मीन्स 2020 में जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुई है और 2020 की जो प्राइस है उस पर खरीदी गई कमोडिटी. तो इसको हम एक और सिंपल वे में अगर एक्सप्लेन करना चाहें तो प्राइस ऑफ करंट ईयर एंड क्वांटिटी ऑफ करंट ईयर. कुछ याद आया? P1 Q1 मींस यस, इन 11th इकोनॉमिक्स स्टैटिस्टिक्स लास्ट सेगमेंट इंडेक्स नंबर. इन इंडेक्स नंबर वी हैव कैलकुलेटेड एंड एट दैट टाइम ऑल्सो यू ऑल हैव अंडरस्टूड अबाउट व्हाई डू वी कैलकुलेट प्राइस इंडेक्स. We calculate price index to check the inflation or deflation in the economy, means the changes in the prices, right? So this is why we are using here P1, current year price, quantity, current year quantity, right? So now we are moving to real GDP. Now what is real GDP? GDP measured at constant price. Understand this term. We are going to focus on constant price. It means we are valuing our market. We are valuing our goods and services at market price, but taking the price of base year. Means current output is calculated, current output will be taken, but price will be compared for taken as base year. Base year, I told you, I think you all have understood very well in 11th economics, in index number, base year we are taking as P0. P0 means there is some fixed base year on the basis of which we compare our growth. Like in India, if we are talking about consumer price index, we are following the base year as 2012, right? In this way, we will follow the base year. So for this segment, we have what is constant price? When value of goods and services is expressed in terms of price prevailing in a particular year called बेस ईयर. मीन्स कौन सी प्राइस ले रहे हैं हम? अपने किसी पुराने साल की. सपोज 2020 के आउटपुट, करंट आउटपुट का हम मेजरमेंट कर रहे हैं, हम चेक कर रहे हैं कितनी ग्रोथ हुई, बट
हम जिस प्राइस से कंपेयर कर रहे हैं वो है 2012 की, बिकॉज फॉर इंडिया द बेस ईयर इज 2012, तो 2012 की प्राइस से हम इसको कंपेयर कर रहे हैं, राइट तो इसमें क्या आ रहा है, द प्राइस प्रिवेलिंग इन दी बेस ईयर विच इज कॉन्स्टेंट, अज्यूम वी ऑल आर अज्यूमिंग एज कॉन्स्टेंट. सो हेयर वॉट वी विल गोइंग टू हैव इट, P0 एंड Q1, राइट क्या निकल के आ रहा है, P0 Q1, P1 Q1, समथिंग यू आर रिमेम्बरिंग, राइट इट इज साउंड लाइक द यूज ऑफ पाशेस मेथड फॉर कैलकुलेटिंग इंडेक्स नंबर, या ट्रू, सो दैट वी आर गोइंग टू कैलकुलेट. सो द नॉमिनल GDP एंड रियल GDP व्हेन वी आर कंपेयरिंग आर प्रोडक्ट एंड इट्स वैल्यू विथ करंट ईयर प्राइस इज नॉमिनल GDP, व्हेन वी आर कंपेयरिंग द वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट विथ द बेस ईयर प्राइस और द प्राइस ऑफ सम फिक्स्ड ईयर इज कॉल्ड रियल GDP, राइट. सो हेयर व्हाई वी आर कैलकुलेटिंग दीज टू, सो दैट वी कैन फाइंड आउट GDP इज अ गुड साइन ऑफ वेलफेयर, अ गुड साइन ऑफ ग्रोथ और नॉट. इज नॉमिनल GDP इज अ गुड साइन ऑफ ग्रोथ और रियल GDP इज अ गुड साइन ऑफ ग्रोथ. सो हेयर वी आर गोइंग टू कंपेयर बोथ द GDP एंड विच वन इज मोस्ट पावरफुल, विच वन इज मोस्ट यूजेबल फॉर इंडिकेटिंग कंट्रीज वेलफेयर एंड ग्रोथ साइमल्टेनियसली. सो यू जस्ट राइट डाउन द डिफरेंस, देन आई गो विद द एग्जाम्पल थ्रू विच यू विल डेफिनेटली क्लियर विथ नॉमिनल GDP एंड रियल GDP. So now we will understand the concept of real GDP and nominal GDP with the help of this example. Now here we are going to explain with the help of hypothetical example, and here we are assuming that in whole economy we have only three products which are to be produced. Suppose we are taking here rice, mobile and oil. These three products are only produced in the economy. It's just an assumption. Aisa hota nahi hai. We know that इन इकोनॉमी वी हैव मोर प्रोडक्ट, बट वी आर अज्यूमिंग को इतना सारा हम एक साथ नहीं ले सकते. सो फॉर दिस हेयर वी आर टेकिंग 2010 एंड 11 एज अ बेस ईयर, देन 2018 एंड 19 एज अ करंट ईयर, राइट. सो लाइक इन इंडेक्स नंबर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द करंट ईयर एंड बेस ईयर, सेम वी आर डूइंग हेयर. इन अ बेस ईयर प्राइस ऑफ बेस ईयर, क्वांटिटी ऑफ बेस ईयर विच इज प्रोड्यूस फॉर राइस, मोबाइल एंड ऑयल, करंट ईयर प्राइस एंड करंट ईयर क्वांटिटी फॉर द सेम प्रोडक्ट. Now prices are given for base year is 10 rupees per kg, in current year it is 20. Prices for mobile is 2000 rupees per piece and 50 pieces has been purchased during that year. Now price for current year, in 2018-19, it is 2500 and 100 pieces are sold in the economy. Oil 80 rupees per litre and 100 litre has been sold in 2010-11 and 100 rupees per litre and it has been sold as 110 litre in the financial year of 2018 and 19 as a current year. When we are multiplying both value of GDP in base year, means what we are doing, only we are taking base year price and base year quantity. Yani 2010 ki hi price le rahe hain aur 2010-11 ki hi price le rahe hain aur quantity le rahe hain. So in dono ko jab humne multiply kiya, we multiply them. Kya kiya humne? Isko main clear likh deti hu so that you can understand it well. That is P0 into Q0. इन दोनों को हमने मल्टीप्लाई किया, व्हाट वी गॉट 10 इंटू 1000 इज 10,000, 2000 इंटू 50 इज 1 लाख, 80 इंटू 100 इज 8,000, सेम वी हैव कैलकुलेटेड. तो ओवरऑल टोटल अगर हम करें बात फॉर द बेस ईयर आउटपुट की और प्राइजेस की, यानी वैल्यू ऑफ आउटपुट और व्हाट वी कैन से GDP MP ऑफ 2010 एंड 11 इज 1,18,000 रुपीज. कितना है? 1,18,000 रुपीज करोड़, राइट. ये हम बात कर रहे हैं GDP ऑफ 2010 एंड 11 की. अब हम कैलकुलेट करते हैं GDP MP ऑफ करंट ईयर. जो करंट ईयर हमने यहाँ लिया है दैट इज 2018 एंड 19, ठीक है. तो हम इसके लिए कैलकुलेट कर रहे हैं अकॉर्डिंगली 2018 एंड 19. अकॉर्डिंगली इफ वी आर गोइंग फॉर द सेम, हम क्या कर रहे हैं, P1 इंटू Q1. सो प्राइस ऑफ करंट ईयर एंड क्वांटिटी ऑफ करंट ईयर 20 इंटू 1000, सेम अमाउंट है राइस का बट प्राइस बढ़ गई, ठीक है. तो 10,000 से कितनी हो गई करंट ईयर में आके 20,000. 2500 तो मोबाइल की प्राइस हुई, 100 बिके तो 2,50,000.
नेक्स्ट 100 एंड 110, सो इट इज 11,000. सो ओवरऑल अगर हम बात करें तो नॉमिनल जीडीपी यानी कि करंट ईयर की जो जीडीपी आई है हमारी कंट्री की वो कितनी आई है, 2,81,000 रुपीज करोड़. और करंट बेस ईयर में कितनी थी, 1,18,000. इसका मतलब हमने सीधे 1,00,000 का जंप किया है, 1,00,000 रुपए, 1,00,000 रुपए की जीडीपी हमारी कंट्री में बढ़ी है. राइट तो इसको हम अगर यहाँ पे मेजरमेंट करें, चेंज फ्रॉम बेस ईयर टू करंट ईयर जीडीपी, यानी जीडीपी बेस ईयर की और करंट ईयर की जीडीपी में क्या चेंज आया. सो दिस इज 281,000 माइनस 1,18,000, तो क्या निकल के आया हमारे पास, 1,18,000. तो आउटपुट क्या निकल के आया हमारे पास, टोटल 1,63,000. इसका मतलब जो ग्रोथ हुई हमारी कंट्री की वो कितनी हुई है, 1,63,000 रुपीज करोड़ की. इतना अमाउंट हमारी कंट्री में बढ़ गया फ्रॉम 2010 टू 2019. राइट अब हम बात करते हैं रियल जीडीपी, यानी कि जो एक्चुअल हम रियल जीडीपी को अपनी इकोनॉमी में वेलफेयर जीडीपी मानते हैं. वाई वेलफेयर जीडीपी, क्योंकि देखो फोकस करना है यहां पे हमने क्या लिया, क्वांटिटी तो करंट ईयर की बट प्राइस किसकी ली, बेस ईयर की. इट मीन्स व्हाट, हमें बिल्कुल ये चीज क्लियर पता होती है कि अगर हम आज से एक साल बाद की बात करें तो आज जो प्राइस पे हम गुड्स खरीद रहे हैं एक साल बाद हमें सेम प्राइस पर नहीं मिलेगा, इससे ज्यादा ही प्राइस होती है या कम होती है. बट जनरली क्या होता है, 99% प्राइसेस ज्यादा ही मिलती है. राइट तो यानी प्राइस बढ़ी और आउटपुट बढ़ा, दोनों ही बढ़े तो कैसे पता चलेगा कि इकोनॉमी में एक्चुअली रियल प्रोग्रेस हुई कि नहीं हुई, क्यों, क्योंकि दोनों ही बढ़ रहे हैं, प्राइस भी बढ़ रहे हैं आउटपुट भी बढ़ रहा है. तो किसकी वजह से ग्रोथ आई, प्राइस की वजह से आई कि आउटपुट की वजह से आई, ये हम कैलकुलेट नहीं कर पाते. इसलिए नॉमिनल जीडीपी को हम रियल इंडिकेटर नहीं मानते, ट्रू इंडिकेटर ऑफ वेलफेयर और ग्रोथ नहीं मानते. इसलिए हम किसको ले रहे हैं यहां पर, रियल जीडीपी को. क्यों, क्योंकि रियल जीडीपी अभी क्या बता रहे, क्वांटिटी ऑफ करंट ईयर, आज जो प्रोड्यूस हुआ वो और उसकी प्रीवियस ईयर से अगर हम कंपेयर करें, मल्टीप्लाई करें तो कितनी ग्रोथ आई है, कितनी ग्रोथ आई. इस ग्रोथ में हमें क्या मिलेगा, प्राइस बढ़ी हुई नहीं मिल रही है, इस ग्रोथ में हमें क्या मिलेगी, क्वांटिटी बढ़ी हुई, यानी जितने ज्यादा गुड्स प्रोड्यूस हुए उतने ज्यादा गुड्स लोगों तक पहुंचे और जितने पास जितने ज्यादा लोगों तक पहुंचे उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज हुआ, मीन्स रियल फ्लो हुआ. इसका मतलब आउटपुट जो है हमारी इकोनॉमी में, करंट फ्लो जो है गुड्स एंड सर्विसेज का, आउटपुट का वो बढ़ा और उसके बढ़ने से लोगों की कैपेसिटी बढ़ी, अवेलेबिलिटी ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टू ईच एंड एवरी पर्सन हैज इंक्रीज्ड. तो ये हुआ ना रियल वेलफेयर, कि वो नॉमिनल जीडीपी को माने क्योंकि वो तो बढ़ रहा है प्राइस की वजह से, इसमें तो प्राइस भी बढ़ी है. आप देखो 100 से 10 से 20 2000 से 2500 80 से 100, तो हर ग्राउंड पर जो बढ़ा हुआ दिख रहा है हमें, जो इतनी जीडीपी आउटस्टैंडिंग जीडीपी दिखाई दे रही है हमें, वो किसकी वजह से भी है, प्राइस भी है. तो कौन सा फैक्टर जिम्मेदार है इस ग्रोथ का, वी कैन नॉट जज. फॉर दिस रीजन रियल जीडीपी इज द बेस्ट मेजरमेंट ऑफ वेलफेयर जीडीपी. व्हाई, बिकॉज हियर वी आर टॉकिंग अबाउट एक्चुअल ग्रोथ ऑफ द कंट्री एंड द एक्चुअल ग्रोथ ऑफ द कंट्री डिपेंड्स ऑन द प्रोडक्शन कैपेसिटी ऑफ द कंट्री. हाउ मच गुड्स आर प्रोड्यूस्ड इन द कंट्री एंड हाउ गुड्स आर इंक्रीजिंग इन प्रोडक्शन year wise year in the country. For this reason real GDP is the best measure. So here P0 yani ki P0 into Q1, price of base year, quantity of current year, we have multiplied. Now you can see 10 was the price, 1000 was the quantities, we got 10,000 as a real output of the country. Right, next is 2100, we got 2,00,000. Kitna aaya yahan par, 2,00,000. नेक्स्ट इज 80 रुपीज पर लीटर एंड 110 लीटर हैज बीन सोल्ड इन द 2018-19 फाइनेंशियल ईयर, सो इट विल बी लाइक दिस. तो ओवरऑल टोटल जो हमने निकाला कितना निकल गया जीडीपी, 2,18,800. और अगर हमें करंट ईयर की प्राइस और क्वांटिटी की बात करूं तो कितना रहा था, 2,81,000. और जबकि ये कितना निकल रहा है, 2,18,800. कौन सा रियल हुआ, ये तो प्राइस की वजह से, एक्चुअल यही है ना, आउटपुट की वजह से.
राइट। तो अब मैं इसको अगर कंपेयर करूं, द चेंज फ्रॉम नॉमिनल जीडीपी टू रियल जीडीपी विल बी कैलकुलेटेड एज 81,000 माइनस 218,800, यानी 218,000 दिस। सो योर आंसर विल बी 62,200। So here we got it. Now we are going for to measure the real increase in real output. Increase in real output. Actually हमारा कितना output बढ़ा, means price नहीं, क्या बढ़ा? Output, right? तो इसका comparison हम कैसे करेंगे? Base year की GDP और current year की GDP but at constant price. Current year की GDP but at constant price. Constant price पर हम 2018-19 की GDP को लेते हैं। तो क्या जीडीपी आती है हमारी, जो हमारी बेस ईयर जीडीपी करंट ईयर में क्या आई है हमारी कांस्टेंट प्राइस पर, 218,800। जबकि हमारे पास जो बेस ईयर में जीडीपी आई थी, जीडीपी एमपी यानी उसी साल की आउटपुट और उसी साल की प्राइस पर, वो आई थी हमारे पास 118,000। तो क्या निकल के आया इसके पास ओवरऑल, वी गॉट 1,800,000। What we got? 1,800,000. You just check this. Now what is the difference? Actual. एक हमने निकाली ये GDP with current year price, यानी price की वजह से। फिर निकाली हमने difference nominal और real का, इतना difference है और फिर भी हम nominal को consider कर रहे हैं जबकि real GDP is best। और अगर मैं यही real GDP को base year की GDP यानी base year की quantity और output, quantity और price के साथ compare करूं, एक्चुअल इकोनॉमी में ग्रोथ आई है, यानी कि ना तो ग्रोथ इससे है ना इससे, ये ग्रोथ है। कैसी ग्रोथ? पहले जो प्रोडक्शन था वो इतना था, उसके कंपैरिजन में कितना बढ़ा, यानी मैं अगर इससे इस पे जाने की बात करूं, इससे मैंने इस पे जंप किया है तो कितना बढ़ा मेरा प्रोडक्शन, 1,800,000। आर यू अंडरस्टैंडिंग इट? कितना आउटपुट बढ़ा, दिस इज द रियल आउटपुट। और ये प्राइस की वजह से नहीं आया, किसकी वजह से आया? प्रोडक्शन कैपेसिटी जो कंट्री की इंक्रीज हुई है एट द सेम प्राइस विच वॉज देयर इन 2010। तो इस तरह से हमने क्या निकाला, रियल जीडीपी, द ट्रू ग्रोथ ऑफ द कंट्री। हम पहले इसको 62 को देख रहे थे, लेकिन 62 के कंपेयर में क्या ज्यादा ग्रोथ आ रही है, तो पुरानी जीडीपी से आज की जीडीपी एट कॉन्स्टेंट प्राइस, पुरानी प्राइस के कंपेरिजन में क्या शो कर रही है, आउटपुट बढ़ा, क्योंकि पुरानी में क्या था, Q0 और यहाँ क्या है, Q1। तो क्या बढ़ा, आउटपुट, क्या बढ़ा, आउटपुट, प्राइस नहीं बढ़ी है, यानी या इन्फ्लेशन नहीं आया, ये जो जीडीपी आई हमारी कंट्री की उसने इन्फ्लेशन नहीं क्रिएट करी है, उसने प्राइस नहीं बढ़ाई है, उसने कंट्री का रियल आउटपुट बढ़ाया है, प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज करी है, गुड्स एंड सर्विसेज अवेलेबिलिटी बढ़ाई है। नाउ यू हैव अंडरस्टूड व्हाट व्हाई वी आर यूजिंग रियल जीडीपी हियर, इट इंडिकेट्स द करेक्ट मेजर एंड द रियल वेलफेयर फॉर द कंट्री। इसलिए हम रियल जीडीपी को वेलफेयर जीडीपी मानते हैं, राइट। नाउ यू जस्ट राइट डाउन द होल एग्जांपल, देन यू विल बेटर अंडरस्टैंड इट।